वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी में आप सभी का वेलकम है। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं हिकअप्स की, जिसको हम बोला जाता है कि हिचकियाँ हमें बार बार क्यों आती हैं, इसके हिचकी आने के कारण, लक्षण और इलाज क्या है। तो हम आज बात करेंगे इन सभी टॉपिक पर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि हिकअप्स के कॉजेज़ क्या होते हैं, यानी इसके क्या कारण होते हैं जो हमें हिचकियाँ आती हैं। और नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, यानी हम कैसे पहचानें कि हमें हिचकियाँ आनी शुरू हो रही हैं, इसके सिम्टम्स की बात करेंगे। और नेक्स्ट में हम बात करेंगे कि हम इसको होम रेमेडीज़ में किस तरह से ट्रीटमेंट कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम बात करेंगे मेडिसिन। अगर होम रेमेडीज़ से आपको रिलीफ नहीं मिलता है तो आप मेडिसिन भी ले सकते हैं। अगर आपको होम रेमेडीज से आराम नहीं मिलता है तो आप मेडिसिन भी ले सकते हैं। तो हम इसमें आपको बताएंगे कि इसमें कौन कौन सी मेडिसिन ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सो गाइस, अब हम बात करते हैं हिकअप्स की, कि हिकअप्स क्या होती हैं और ये क्यों आती हैं। तो हम जान लेते हैं कि व्हाट इज़ द हिकअप्स क्या होती हैं। हिकअप्स आर रिपीटेड spasms of your diaphragm paired with a hic sound from your vocal cord. Closing your diaphragm is a muscle under your rib cage, spreading your chest and stomach area. This muscle is an important part of the breathing process. It moves down when you breathe in and upward when you breathe out. हिचकी आपके डायफ्राम के बार बार होने वाली ऐंठन है, जो कि आपको वोकल कॉर्ड के बंद होने से हिक साउंड प्रोड्यूस करती है, यानी कि हिक साउंड के साथ जोड़ी जाती है। आपका डायफ्राम आपकी पसली के नीचे एक मांसपेशी होती है जो आपकी चेस्ट और एब्डोमिनल के एरिया का अलग अलग करती है। ये सांस लेने की प्रक्रिया होती है। ये एक इम्पोर्टेंट हिस्सा है। जब आप सांस लेते हैं तो ये नीचे की ओर चला जाता है और सांस छोड़ते समय ये ऊपर की ओर बढ़ जाता है। तो इसी कारण हमें हिकअप्स आती हैं। तो ये हमने आपको बताया था कि हिकअप्स क्या होती हैं। सो नेक्स्ट अब हम बात करते हैं इसके कॉजेज़ की। तो इसके हिकअप्स आने के क्या क्या कारण होते हैं। तो इसमें सबसे पहला है हमारे पास ड्रिंक कार्बोनेट वार्बरेज, ड्रिंकिंग टू मच एल्कोहल, ईटिंग टू मच और एक्साइटमेंट और इमोशनल स्ट्रेस, सडन टेम्परेचर चेंजेस और स्वॉल्विंग एयर विथ च्युइंगम और सकिंग ऑन कैंडी। यानी कार्बोनेट पीने से भी हमें हो जाता है, और बहुत ज़्यादा अल्कोहल अगर हम ले लें तब भी हमें हिकअप्स आ सकती हैं। और ज़्यादा खाना खाने से भी हमें हिकअप्स आ सकती हैं, क्योंकि ज़्यादा खाना खाएंगे तो हमें डाइजेस्ट नहीं हो कर पाएंगे। इमोशनल या एक्साइटमेंट स्ट्रेस से भी हमें हो सकता है कि हिकअप्स आ सकती हैं। और सडनली अगर यानी कि अचानक हमारी बॉडी का टेम्परेचर चेंज हो जाए तब भी एक चांसेस रहते हैं कि हमें हिकअप्स हो सकती हैं। और चिंगम के साथ हवा निकलना या कैंडी चूसना, इस कारण भी हमें हिकअप्स आ सकती हैं। और उसके बाद में हमारा गो टू केमोथेरेपी, यानी अगर केमोथेरेपी अगर हम लेते हैं तो वो भी हमें उसमें हो जाता है कि हिकअप्स आने लगते हैं। और ड्रिंक वेरी हॉट और वेरी कोल्ड, यानी ज़्यादा गर्म पानी पीना या गर्म पानी पीने से भी हमें चांसेस रहते हैं कि हिकअप्स आ सकती हैं। सो नेक्स्ट हम बात करते हैं सिम्टम्स। हिकअप्स के सिम्टम्स यानी क्या क्या लक्षण होते हैं। तो हिकअप्स इज अ सिम्टम्स, इट मे समटाइम बी accompanied by a slight tightening sensation in your chest, abdominal और throat। हिचकी आना एक सिम्टम्स हो सकता है। ये कभी कभी आपकी चेस्ट और एब्डोमिनल या थ्रोट में हल्की जकड़न के साथ हो सकता है। और भी इसके कई सारे सिम्टम्स होते हैं, लेकिन जो मेन सिम्टम्स है वो मैंने आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ट्रीटमेंट की। तो हम होम रेमेडीज़ में किस तरह ट्रीटमेंट दे सकते हैं। तो इसमें क्या करना है, आपको ब्रीथ इनटू अ प्लास्टिक बैग। आपको प्लास्टिक बैग ले लेना है और उस पर अपनी नाक और मुंह को रखने के बाद में आपको अपनी ब्रीथ लेनी है, यानी सांस लेनी है। और होल्ड ब्रेथ एज लॉन्ग पॉसिबल 3 to 4 टाइम, यानी अगर पॉसिबल हो सके 3 to 4 टाइम्स आप अपनी ब्रीथ को यानी सांस को रोक कर रखेंगे।
और आपको अपनी सांस रोकनी है। पिंच द नोज एंड ड्रिंक वाटर, यानी आपको हल्का सा चुटकी भरा नमक का पानी लेना है। इससे क्या है कि आपको थोड़ा रिलीफ मिलेगा। ये सभी आप एक 1 बाय 1 करके आप अपना होम रेमेडीज़ के थ्रू अपना प्रिवेंट कर सकते हैं विदाउट मेडिकेशन। अगर आपको फिर भी इससे रिलीफ नहीं मिलता है तो आप गो फॉर द मेडिसिन। अब हम बात करते हैं मेडिसिन की। तो इसमें मेडिसिन देते हैं हम सबसे पहले वार्गलेंट टैबलेट, जो कि आती है हमारी 20+500 mg में, यानी 20 mg इसमें होता है डाइसाइक्लोमीन और 500 mg होता है इसके अंदर पैरासीटामोल। यानी कि ये जो होती है एंटी स्पास्मोडिक होती है और ये हम इसको यूज़ कर सकते हैं हिकअप्स के लिए। तो और हम इसकी डोज की बात करें तो हम दिन में इसको 3 बार दे सकते हैं। एक दिन में सिर्फ इसको 3 ही बार दिया जाता है और इसका जो कोर्स होता है उसका 3 डेज़ का कोर्स होता है। और लैटिन टर्म की अगर बात करें हम इसको एज अ TDS दे सकते हैं। इसको सिर्फ 3 दिन के लिए ही दिया जाएगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टैबलेट की। तो हमारे पास नेक्स्ट टैबलेट है लियोफोन 10 mg और इसके अंदर सॉल्ट होता है बैक्लोफेन टैबलेट। और हम इसकी ब्रांड नेम की बात करें तो हमें ये मार्केट में डिफरेंट नेम से अवेलेबल मिल जाएंगी। तो अगर हम डोज की बात करते हैं तो इसमें हम गिव 2 टाइम्स इन 1 डे फॉर 5 डेज। हम इस टैबलेट को सिर्फ 2 टाइम ही प्रेफर कर सकते हैं, यानी BD के तौर पर हम ले सकते हैं फॉर 5 डेज, यानी 5 दिन के लिए ही इस टैबलेट का कोर्स होता है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टैबलेट, जो कि हमारे पास है लार्ज एक्टिक 50 mg और 100 mg। ये 50 mg और 100 mg में आती हैं और हम इसको ओरल यूज़ कर सकते हैं। और इसके अंदर जो सॉल्ट होता है वो होता है क्लोरप्रोमाजिन और जो कि काम करता है एज अ ट्रैंक्विलाइजर। हम इसकी और डोज की बात करें तो हम इसमें दिन में इसको 3 टाइम्स दिया जा सकता है, यानी एक दिन में इसको 3 बार दे सकते हैं। और हम बात करें लैटिन टर्म की तो एज अ TDS हम इस टैबलेट को पेशेंट को दे सकते हैं इन हिकअप्स, यानी हिकअप्स में। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट मेडिसिन की, जो कि है हमारे पास टैबलेट एल्प्रेक्स, जो कि आती है 0.25 mg में। और ये हम इसकी ब्रांड नेम होता है एल्प्रेक्स 0.25 mg। और हम बात करें इसके सॉल्ट की तो इसके अंदर साल्ट होता है इसके अंदर एल्प्राजोलम, जो कि हम यूज़ करते हैं एंजाइटी में। हम डोज की अगर बात करें तो हम इसको दिन में 3 बार दे सकते हैं, यानी हम और बात लैटिन टर्म में अगर बात करें तो हम इसको एज अ TDS दे सकते हैं पेशेंट को। अगर इस टैबलेट को जब भी देंगे और पेशेंट को एंजाइटी हो रही हो या इरिटेशन हो रहा हो ज़्यादा ही, तभी हम इसको दे सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब सिरप की, जिसका नाम है म्यूकन जेल और यह आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी इजली। इसका ब्रांड नेम म्यूकन जेल है और इसके अंदर जो होता है एंटा एसिड होता है प्लस ऑक्सामेथाजीन होता है। और अगर हम बात करें इसके कंपनी की तो ये फाइजर कंपनी की होती है। ये आपको मार्केट में डिफरेंट नाम से मिल जाएंगी, लेकिन सॉल्ट जो होता है वो एक ही रहता है, कोई सी मेडिसिन हो चाहे। अब हम बात करते हैं इसके डोज की तो हम ले सकते हैं इसको 2 चम्मच ले सकते हैं 2 से 4 घंटे के अंदर अंदर। और हम ये ले सकते हैं लैटिन टर्म में कहें तो हम इसको BD ले सकते हैं। तो ये सभी थी हिकअप्स की ट्रीट करने की मेडिसिन। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।